हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आपण माने सब भावुथिबे ना मु डाको भली मुहरे बांधी कुआडे जाउची। मु आज मो पतिदेवंकर मामू घर को जाउची। ये देखंतु आमे अमरदा स्टेशन दे जाउचू। आउ ये देखंतु हमरो सुवर्णरेखा नदी उपरे जो बारुणी मेलाटी पड़े तार प्रिपेरेशन चली। आउ ये होची हमर सुवर्णरेखा नदी। आम आसी पहुँचलु जलेश्वर बाईपास। गाँ पहुँची गले गाँर महक ही गोटे अलग प्रकार थाए। दुई साइड्रे चाष होइछि देखंतु। आउ ये देखंतु सुवर्णरेखा नदी उपरे महाप्रभु श्री जगन्नाथंकर 32 बेश होइछि। आउ एबे आसी मु पहुँची गली मामू घरे। आउ ये होचंती आम अली माई जाई पहुँचीते नहीं से आम पाई पोड़ पिठा सहकु भुगुनी तरकारी टिके पेट पूजा करी बाहरी गलु गाँ बुलिबा पाई। आउ ये देखंतु हमर क्यूट क्यूट बाछुरी माने बसिचंती। गाँ बुली आसला बेलू माईंकर हाथ रंधा खाद्य ऑलरेडी रेडी। आ ये हूँ आमर लेडी बाहुबली एका संगे सब किसी धरी चली खाई सारिकी आमे सब महाप्रभु श्री जगन्नाथंकर 32 बेश मेला बुलिबा पई बासिलु। आ ये देखंतु महाप्रभु श्री जगन्नाथंकर विभिन्न बेश एठू आरंभ होउछि। एते सुंदर मेला भितर काली जो संध्या बेले काल बैशाखी आसीथिला से तार प्रभाव एटी छाड़ दे जाइछि। आउ ये देखंतु आमर एठू आरंभ होछि महाप्रभु श्री जगन्नाथंकर 10 अवतार।
ଆଉ ଏବେ ଆମେ ଯାଉଛୁ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଯେଉଁଠି ସୁନାବେଶ ହେଇଛି। ଚାଲନ୍ତୁ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିବା। ଦେଖନ୍ତୁ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ସଜାଯାଇଛି। ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରି ମୋତେ ତ ବହୁତ ହି ଖୁସି ଲାଗିଲା। ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେମିତି ଲାଗିଲା ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟରେ ନିଶ୍ଚିତ ଜଣେଇବେ। ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍, ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ କରିବାକୁ ଜମା ଭୁଲିବେନି। ରହିଲି, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।